खट्टा, ठंडा, तला, चावल या केला जैसे भोजन करने से पुराना जुकाम रहता है। बार बार छींकें आती हैं, यानी सुबह उठते ही आपको 20-20, 25-25 कट्टी छींकें आ जाती हैं। छींकें शुरू होती हैं, नाक में रेशा बनता है जो कि गले में गिरता रहता है, आगे जाके ये दमा बना देता है। एलर्जी रक्षक घी की 2-2 बूंद नाक में डालें और एलर्जी रक्षक प्राश को आधा चम्मच सुबह शाम जरूर खाना शुरू करें। एलर्जी रक्षक का कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं और आपको इससे रिजल्ट्स नहीं मिलते, डस्टबिन में फेंक के उसकी फोटो खींच के हमें व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं और आधे घंटे के अंदर अंदर आपके पैसे आपके खाते में वापस कर दिए जाएंगे। इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करने के लिए गूगल पर टाइप करें allergyrakshak.com।